हेलो फ्रेंड्स, तो इस वीडियो के अंदर आज मैं बात करने वाला हूँ इंस्टाग्राम रील्स की एक और न्यू प्रॉब्लम के बारे में। और वो प्रॉब्लम क्या है, चलिए पहले मैं आपको वो दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे मेरे को एक बंदे ने स्क्रीन रिकॉर्डिंग भेजी है। तो यहाँ पे जब वो किसी का रील्स वीडियो का ऑडियो यूज करता है, तो जैसे यहाँ पे इसने ऑडियो पे टैप किया तो कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने के लिए मिलता है। और यार ये प्रॉब्लम एक बंदे की नहीं है, काफी सारे बंदे मेरे को मैसेजेस कर रहे हैं और इसके ऊपर मैंने एक वीडियो निकाला भी हुआ है, बट उसके अंदर मैंने कुछ चीजें नहीं बताई। तो वो सारी चीजें आज मैं इस वीडियो के अंदर बताऊंगा, जिससे कि आप इस प्रॉब्लम को बहुत इजीली सॉल्व कर सकते हो। तो यार वीडियो स्टार्ट करने से पहले अपने भाई का नाम भी जान लीजिए। मेरा नाम है शिवम त्रिपाठी और आपका स्वागत है शिवम रजनीश यूट्यूब चैनल पे। तो फ्रेंड्स, अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, क्योंकि आपका भाई आपके लिए काफी ज्यादा स्टूडेंट के आते रहते हैं। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इंस्टाग्राम रील्स ऑडियो प्रॉब्लम के ऊपर मैंने एक ऑलरेडी वीडियो निकाली हुई है, उसका लिंक आई बटन में दिया गया है, वहां जाके उस वीडियो को देख सकते हो। अगर उसके बाद भी आपका प्रॉब्लम नहीं सोल्व होता है तो इस वीडियो के अंदर जो चीज मैं आपको बताने वाला हूँ उससे आपका 100% प्रॉब्लम सोल्व हो जाएगा। तो क्या क्या चीज आपको यूज करनी है, चलिए मैं आपको बता देता हूँ। तो पहली ट्रिक आपको क्या यूज करनी है, आपको अपने इंस्टाग्राम को अपडेट कर देना है। अपडेट करने से आपके यहाँ पे 50% प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है। और यार कई सारी इंस्टाग्राम की प्रॉब्लम ऐसी रहती है जो सिर्फ अपडेट करने से ही यहाँ पे सही हो जाती है। तो यार फटाफट से जाओ अपने इंस्टाग्राम को अपडेट करो, इससे भी आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो सकता है। अपडेट करने के बाद आप चेक कर सकते हो कि प्रॉब्लम सॉल्व हुआ या नहीं हुआ। अगर उसके बाद भी नहीं होता है तो आपको सेकंड ट्रिक फॉलो करनी है। सेकंड ट्रिक के अंदर आपको करना क्या है, चलिए मैं आपको बता देता हूँ। आप अपने इंस्टाग्राम पे जाना है और किसी भी रील्स का ऑडियो पे चले जाना है। ऑडियो पे जाने के बाद आपको यहाँ पे हो सकता है सेव ऑडियो का ऑप्शन दिखाई दे, क्योंकि कई सारे बंदों के में यहाँ पे सेव ऑडियो का ऑप्शन आ रहा है और कई सारे बंदों के में नहीं आ रहा है। अगर आपका सेव ऑडियो का ऑप्शन आ रहा है तो यहाँ से आपको ऑडियो सेव कर लेनी है और आप जाके सिंपली से उस पर वीडियो बना सकते हो। और अब चलते हैं थर्ड ट्रिक की तरफ। थर्ड ट्रिक के अंदर आपको इंस्टाग्राम को रिपोर्ट करना पड़ेगा। रिपोर्ट करने से आपकी प्रॉब्लम बहुत इजीली सॉल्व हो जाती है, ज्यादा कुछ आपको करना नहीं पड़ता। तो किस तरीके से आपको रिपोर्ट करनी है वो चीज बताऊंगा, बट उससे पहले आपको एक स्क्रीनशॉट लेना पड़ेगा। तो जहाँ पे भी आपका प्रॉब्लम हो रहा है, रील्स वीडियो पे जाना है, रील्स वीडियो पे जाने के बाद उसको ऑडियो पे जाना है और ऑडियो पे जाने के बाद वहाँ का आपको एक स्क्रीनशॉट ले लेना है। जहाँ पे आपको यूज ऑडियो का ऑप्शन मिलता था वहाँ पे अभी नहीं आ रहा है, उसका एक स्क्रीनशॉट ले लेना है। आप यहाँ पे साइड में देख सकते हो, कुछ इस तरीके का स्क्रीनशॉट आपको ले लेना है। उसके बाद आपको पहुंच जाना है अपनी आईडी पे। इंस्टाग्राम आईडी पे आ चुके हैं और आने के बाद यहाँ पे आपको थ्री डॉट पे टैप करना है। नीचे की साइड आपको सेटिंग का ऑप्शन देखने के लिए मिल रहा है, उस पर आपको सिंपली से टैप करना है। और यहाँ पे अकाउंट के नीचे एक हेल्प का ऑप्शन देखने के लिए मिल रहा है अबाउट के ऊपर, तो उसके ऊपर टैप करना है और यहाँ पे रिपोर्ट अ प्रॉब्लम पे आपको टैप करना है। फिर से आपको यहाँ पे रिपोर्ट अ प्रॉब्लम पे टैप कर देना है, तो कुछ इसी का इंटरफेस आपको देखने के लिए मिलेगा। तो यहाँ पे आपको लिखना क्या है, चलिए मैं आपको बता देता हूँ। सिंपली से मैं तो यहाँ पे पेस्ट ही कर देता हूँ और आपको बता भी देता हूँ। इंस्टाग्राम ऑल्सो अपडेटेड रील्स ऑडियो नॉट बीइंग यूज्ड, प्लीज चेक योर सिस्टम। ये चीज आपको लिखनी है। उसके बाद आपको एक स्क्रीनशॉट देना पड़ेगा, जो चीज मैंने लेने के लिए बोला था स्क्रीनशॉट, वो वाला स्क्रीनशॉट देना है। उसके लिए आपको गैलरी पे टैप कर देना है। तो जैसे यहाँ पे गैलरी पे टैप करते हो तो फोटोज और स्क्रीनशॉट आपको देखने के लिए मिलेंगे। तो यहाँ पे आ चुके हैं और यहाँ पे जाने के बाद मैं स्क्रीनशॉट दे देता हूँ। उसके बाद आपको सिंपली से सबमिट कर देना है। सबमिट करने के बाद आपको यहाँ पे एक नोटिफिकेशन देखने के लिए मिलेगा कि आपका रिपोर्ट सेंड हो चुका है। और कई बंदों का कैंसिल भी आएगा, तो जिन जिन लोगों का कैंसिल आता है तो ऊपर आई बटन में वीडियो दी गई है, वहां जाके आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। और यहाँ पे आपका प्रॉब्लम सोल्व हो जाएगा 7 से 8 दिन के अंदर। 10 दिन भी लग सकते हैं, बट 7 से 8 दिन के अंदर हो जाएगा, क्योंकि इंस्टाग्राम को रिपोर्ट चेक करने में थोड़ा टाइम लगता है। आपको मत सिखा चल। इस तरीके से जब आप यहाँ पे रिपोर्ट कर दोगे तो आपका प्रॉब्लम सोल्व हो जाएगा, बट यार थोड़ा सा आपको वेट करना पड़ेगा, तो वेट आप कर लेना। और यार अगर आज की वीडियो आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक ठोक दो दबा के। और यार फिर भी अगर आपको कोई प्रॉब्लम रहता है तो आप मेरे को सिंपली से कमेंट कर सकते हो। और अगर आपका कमेंट बॉक्स से रिप्लाई नहीं आता तो आप मेरे को इंस्टाग्राम पे भी डीएम कर सकते हो। इंस्टाग्राम का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। और यार अगर इस चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर देना, क्योंकि आपका भाई आपके लिए यहाँ पे काफी ज्यादा स्टूडेंट लेके आता रहता है। तो चलिए फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद, जय भारत।